संसद का शीतकालीन सत्र शुरू हो चुका है और 27 ऐसे नए विधेयक हैं जो सरकार इस बार संसद में लेके आई है, जिसमें सबसे ज़्यादा चर्चित और सबसे ज़्यादा विवादित है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल। इस बिल के तहत भारत के पड़ोसी देश अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आने वाले हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, जैन, पारसी और बुद्धिस्ट शरणार्थियों को भारत की नागरिकता मिलेगी। लेकिन जहां पे बाकी धर्म के लोगों को भारत की नागरिकता मिल रही है, मुस्लिम शरणार्थियों को इस नियम के तहत, इस लॉ के तहत में सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी। उसके साथ ही और भी अहम विधेयक हैं जो सरकार लेकर के आ रही है, जिसमें एक विधेयक है आर्म्स एक्ट को अमेंड करने के लिए, जिसके अंतर्गत मल्टीपल लाइसेंसेस यानी कि एक से ज़्यादा हथियार रखने के लाइसेंस जो पहले दिए जाते थे वो नहीं दिए जाएंगे। आगे से अगर किसी के पास 2 से ज़्यादा हथियार हैं तो उन्हें तीसरे हथियार को सरेंडर करना पड़ेगा। साथ ही कुल मिलाकर के हथियार रखने के नियमों को और कड़ा करते हुए ये बिल भी इस बार सरकार लेके आ रही है। इसके साथ ही एक बिल है ई सिगरेट्स को बैन करने के लिए, जिसकी घोषणा सरकार पहले ही कर चुकी है। पेस्टिसाइड मैनेजमेंट के लिए भी एक बिल ला रही है सरकार। वहीं पे और बिलों में टैक्सेशन लॉज में अमेंडमेंट का एक बिल भी शामिल है, जिसमें सरकार का कहना है कि इससे ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट किया जाएगा। लेकिन जहां पर एक तरफ फहरिस्त लंबी है उन नए विधेयकों की जो सरकार इस बार लेके आई, और साथ ही एक लंबी लिस्ट उन विधेयकों की भी है जो कि अभी तक पार्लियामेंट में पेंडिंग है, यानी कि अभी तक वो पास नहीं हुए हैं। ऐसे में आज संसद के सत्र के पहले दिन में दोनों ही सदनों में हंगामा हुआ, और जहां पर एक तरफ विपक्ष इकोनॉमिक स्लोडाउन और कश्मीर से धारा 370 हटाने जैसे मुद्दों को लेकर के बहस भी चाहता है। ऐसे में इस सत्र में कितने बिल सरकार पास कराएगी ये देखना बाकी है। पिछला सत्र जो कि बजट सत्र था, वो एक बहुत लंबे समय में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल पार्लियामेंट का सत्र कहा गया था। इस बार सरकार के सामने चैलेंज है और अपील आई है प्रधानमंत्री की तरफ से, संसदीय कार्य मंत्री की तरफ से और साथ ही लोकसभा के स्पीकर और राज्यसभा के चेयरमैन की तरफ से भी। संसद के इस सत्र में क्या होता है ये देखना बाकी है। अंजलि ओझा, गो न्यूज़।